साथ में है हेलीकॉप्टर। देखिए ये इसकी चार्जिंग केबल है और ये है हेलीकॉप्टर गाइस। एक बार इसको मैं आपको बताता हूँ चार्ज कैसे करते हैं। तो देखिए चार्जिंग का पोर्ट लगा हुआ है, इसको इस टाइप से इसको हम चार्ज कर सकते हैं। आर्मी हेलीकॉप्टर इसका देखिए दूसरा भी देखिए आर्मी। तो गाइस आज इसको देखिए आपको उड़ा के बताऊंगा आपको ये कैसे उड़ता है बिना रिमोट से, मैं आपको उड़ा के बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं इसको चालू करता हूँ और मेरे हाथ के सेंसर से इसको बंद कर देता हूँ गाइस। तो देखिए गाइस हाथ से ही मैंने बंद कर दिया है। तो मैं इसको फ्लाइंग हो जाएगा। गाइस देख सकते हो ये आर्मी हेलीकॉप्टर उड़ गया है। तो आप देख सकते हो ये कैसे उड़ रहा है। देखिए गाइस बिना रिमोट से भी आर्मी हेलीकॉप्टर उड़ जाता है आसान तरीके से। ये देखिए हाथ का सेंसर से ये आर्मी हेलीकॉप्टर भाग जाता है।